वालेकुम दोस्तों, हमेशा की तरह आप सब ठीक होंगे। वेलकम टू माय चैनल। आवाज़ को ट्रैवल करने के लिए किसी मीडियम की ज़रूरत होती है। सॉलिड जगह पे सबसे तेज़, लिक्विड जगह में उससे कम और गैसेस की जगह में आवाज़ की ट्रैवलिंग सबसे कम पाई जाती है। साउंड इसी जगह में फील होती है जहाँ कोई वैक्यूम हो और उसकी जगह में कोई मैटर प्रेजेंट नहीं हो, वो सफ़र नहीं कर सकती। लेकिन अगर मैं बात करूँ इलेक्ट्रोमैग्नेटिव की और विजिबल लाइट की, तो वो ऐसा कर सकती हैं। फॉर एग्जाम्पल रेडियो वेव्स को हम मोबाइल कम्युनिकेशन, ब्रॉडकास्टिंग और बहुत सी दूसरी चीज़ों के लिए भी यूज़ कर रहे होते हैं। दोस्तों, स्पेस यानी खला की तो मास और डेंसिटी एक हाइड्रोजन पर क्यूबिक मीटर के बराबर है, जो कि ना होने के बायस रखती है। इसीलिए यहाँ साउंड वेव ट्रैवल नहीं कर सकती। बट अगर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक की बात की जाए तो वो स्पेस जिंदा फील होती है, जिसकी अपनी एक मखसूस आवाज़ है। लेकिन सवाल ये है कि क्या हम इंसान इस साउंड को सुन सकते हैं? दोस्तों, इसका जवाब है जी हाँ, हम इंसान इस आवाज़ को सुन सकते हैं। दोस्तों, स्पेस खाली तो है, बट इसका ये मतलब नहीं कि इसकी अपनी कोई आवाज़ नहीं। तमाम एस्ट्रोनॉमिकल बॉडीज़, स्पेस में मौजूद तमाम ऑब्जेक्ट, इट मीन सैयारे वगैरह, अपनी पावरफुल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की वजह से एक ख़ास किस्म की रेडियो वेव एक्सहेल करते हैं। इसके स्कोप, जिसको इंटरफेरियर मीटर भी कहते हैं, जो कई मिरर्स और रेडियो पैनल के अपॉर्चुनिटी पर मुश्तमिल होती है, ये रेडियो वेव को हासिल करता है या इंसान के भेजे गए इसके स्कोप इन रेडियो वेव्स को मशगूल करते हैं, जिन्हें हमारी इंसानी कान नहीं सुन सकते। लिहाजा वो इसे 20,000 की फ्रिक्वेंसी में कन्वर्ट करके इन ज़मीन पर भेजते हैं ताकि हमारे इंसानी कान इस वॉइस को सुन सकें। इसी टेक्निक के ज़रिए स्पेस में बड़े बड़े एस्ट्रोनॉमिकल बॉडीज़ की आवाज़ें हम इंसान सुन सकते हैं। अगर आप भी इस आवाज़ को सुनना चाहते हैं तो हेडफोन लगा लें या फिर मोबाइल को कानों के करीब कर लें, ताकि इस वॉइस को आप बेहतर तरीके से नासा के मुताबिक इनका अपोलो 10 मिशन जो चांद के लिए रवाना हुआ
और ये 8 दिन 23 मिनट और 3 सेकंड तक कंटिन्यू रहा। इसके बारे में कहा जाता है कि इसने चांद की सरफेस पे कदम तो ना रखा, लेकिन इसके इर्द गिर्द चक्कर लगा कर सारी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करता रहा। इसने मून के डार्क साइड पर कुछ अजीबोगरीब वॉइस को सुना और इन्हें एलियन के सिग्नल का नाम दे दिया गया। पहली बात दोस्तों, हम सब जानते हैं कि मून लैंडिंग जो नासा के मुताबिक अपोलो 10 की वापसी के बाद अपोलो 11 की मिशन में किया गया, जो इस खिलौने पर बैठकर मुकम्मल किया गया, जिसे ल्यूनर एक्सक्रेशन मॉड्यूल भी कहते हैं। और जानबूझकर एलियन की आवाज़ सुनने की एक्टिंग की गई ताकि लोगों की डिस्कशन में आ सके। दोस्तों, इंसान के पास चांद में जाने के लिए टेक्नोलॉजी ना तो 1960 में मौजूद थी और ना ही अभी के टेक्नोलॉजी में मौजूद है, तो फिर मून के डार्क साइड पर एलियन के सिग्नल मिलने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। और ना ही इस वक्त इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को फिल करने वाली कोई स्पेस प्रो खला में मौजूद थे। इन बड़े बड़े स्पेस ऑब्जेक्ट का इंसानी समाज के मुताबिक वॉइस एक्सहेल करना इसलिए पॉसिबल नहीं बिकॉज ये एक मसलियत की वजह से है, क्योंकि ये कॉमन सेंस की बात है दोस्तों। जो ऑब्जेक्ट जितना ह्यूज होगा उसकी वॉइस उतनी ही तेज़ होगी। अगर ऐसा होता तो हमारे अर्थ की वॉइस भी हमारे लिए नाकाबिले बर्दाश्त होती। चले फॉर एग्ज़ाम्पल सन, अगर हम सन की बात करें तो सन हमारे अर्थ से 80% ह्यूज है। अगर ये हमारे अर्थ के करीब होते तो हमारे इंसानी कान इस आवाज़ को नहीं सुन सकते, हम इंसान बहरे हो जाते हैं। जो ये साबित करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस कायनात को परफेक्ट तरीके से बनाया है जिसमें हम इंसान सुकून की ज़िंदगी बसर कर सकते हैं। रिसेंटली में ही नासा के एक प्रो किसानी ने जो जुपिटर की तरफ उड़ रहा था कुछ अजीबोगरीब रेडियो वेव्स को सुना। आजकल ये वीडियो भी बहुत ट्रेंड पर है, जिसको एलियन की तरह से भेजा गया एक मैसेज का नाम दे दिया गया। दोस्तों, आपको इन सब प्लैनेट में सबसे प्यारी आवाज़ किस प्लैनेट की लगी और क्यों, मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आई होप कि आपको आज की वीडियो में बहुत सी इन्फॉर्मेटिव बातें पता चली होगी और आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। दोस्तों, जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि न्यू आने वाली वीडियो से आप बाखबर रहें और आप अपनी नेक दुआओं में मुझे याद रखें और साथ ही अपने प्यारों का ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।